अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, आज हम एक माइक का जो है रिव्यू लेकर आए हैं जो कि बोया कंपनी का माइक है। और ये प्रोफेशनल जो है यूज़र जो है वो इसे इस्तेमाल करते हैं और मैं भी ख़ुद रिकमेंड करता हूँ इस माइक्रोफोन को, जो कि इसका मॉडल नंबर है PVM1000L। बोया का माइक है, प्रो ऑडियो सीरीज़ है ये। नहायत ही खूबसूरत सा बॉक्स है इसका। आप ये देख सकते हैं इसमें फ़ीचर्स जो कि ब्रॉडकास्ट क्वालिटी है, और ये तमाम जो है इसमें फ़ीचर्स जो है वो मेंशन किए हुए हैं। स्पेसिफिकेशन की बात करें तो स्पेसिफिकेशन भी यहाँ पर मेंशन है। पोलर पैटर्न है, फ्रीक्वेंसी रिस्पांस क्या है, इसका सेंसिटिविटी क्या है, सिग्नल नॉइस रेशियो इसका तमाम लिखा हुआ है यहाँ पर। तो मैं इसको जो है अनबॉक्स करना चाहूँगा और आपको उसको इसकी जो है क्वालिटी जो है वो बताना चाहूँगा। इसकी क्वालिटी बेसिकली क्या है, जो कि ये बॉक्स पैक है। जैसे ही बॉक्स में ओपन करता हूँ, एक खूबसूरत सा ये फॉर्म है जो कि इसके ऊपर रखा गया है, और ये बोया का माइक है। ये इसकी जो है केबल है जो कि इसके अंदर जो है लगाई जाती है, इसके माइक के अंदर लग जाएगी, इजीली फिट हो सकती है। इसका पाउच, इसका पाउच है जी, ये इस माइक का पाउच है जो कि बहुत ही खूबसूरत सा इसका पाउच है। स्क्रूज वगैरह, और ये आपका बोया का ज़बरदस्त सा माइक है। ये प्रोफेशनल माइक है जो कि आपका जो है लग जाएगा आपके DSLR कैमरे में, जो कि बैटरी इसमें प्लग इन नहीं है, इसमें बैटरी जो है बिल्कुल लगाई जाएगी। प्राइस के हवाले से आप हमसे रब्ता कर सकते हैं हमारे व्हाट्सएप नंबर पे। स्पेसिफिकेशन कार्ड इसमें भी मौजूद है, कितनी रेडिएशन वगैरह और इसमें नॉइसेस वगैरह के हवाले से भी तमाम मेंशन है। प्राइस के हवाले से आप हमसे रब्ता कर सकते हैं, हमारा नंबर ऑलरेडी जो है मेंशन है डिस्क्रिप्शन पे। ये इसकी इंटरफेस केबल है जो कि इसमें लग जाती है। आप हमें ईमेल पे भी रब्ता कर सकते हैं, हमारा नंबर ऑलरेडी जो है वो मेंशन है डिस्क्रिप्शन पे। बोया का खूबसूरत सा माइक जो कि मैंने अनबॉक्सिंग करके आपको आज दिखाया। ये मॉडल नंबर PVM1000L इसका जो है मॉडल नंबर है। प्रोफेशनल जो है माइक है, ये स्पेशली डिज़ाइन फॉर कैमकॉर्डर्स, ये यहाँ पर मेंशन है, और एंड फॉर वीडियो DSLR। ठीक है, आप प्राइस के हवाले से हमसे रब्ता भी कर सकते हैं व्हाट्सएप पे। बोया का ओरिजिनल माइक है ये। हमारे इस चैनल को लाइक करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो हम आपको 10% डिस्काउंट देंगे तमाम प्रोडक्ट्स पे। हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें।